नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि फायर इंजन के बारे में। जो हमारे पंप रूम में फायर फाइटिंग के लिए जो फायर इंजन लगा है उसके बारे में बताऊंगा कि वो कैसे काम करता है, उसका मेंटेनेंस क्या है, उसकी बी चेक क्या होता है, ए चेक क्या होता है, और उसको हम कैसे डेली टेस्टिंग करते हैं, मंथली टेस्टिंग करते हैं, वीकली टेस्टिंग करते हैं, क्या क्या इसका नियम कानून है, वो सब बताऊँगा आपको। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारा फायर फाइटिंग इंजन है। ये दो प्रकार का फायर फाइटिंग इंजन होता है। एक होता है वाटर कोल्ड टाइप, मतलब वाटर कोल्ड टाइप दोनों आता है, लेकिन एक में रेडिएटर लगा होता है जो यहाँ इस फायर इंजन में फिक्स है। ये रेडिएटर क्या होता है कि इसके अंदर कूलेंट होता है। कूलेंट मतलब पानी ही होता है। पानी कूलेंट एक ऐसा मटेरियल होता है जो जैसे कि पानी गर्म होने के बाद वो वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। पानी को जब आप 100 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा टेम्परेचर मिलता है तो वो क्या होता है कि वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, तो इसमें बार बार पानी डालना पड़ता है। तो और दूसरी चीज़ है कि वो पानी जो होता है उसके अंदर हार्डनेस ज़्यादा होती है, जिसके अंदर इस जो डायरेक्ट इस इंजन के अंदर जो पानी जाता है, और रेडिएटर के अंदर ये जो आप देख रहे हैं रेडिएटर के अंदर जो कॉइल है उसके अंदर पानी जो सर्कुलेट होता है, तो उसके अंदर एक हार्डनेस के लिए जो हार्डनेस होता है उससे क्या होता है कि एक लेयर जम जाता है उसके अंदर, तो वो प्रॉपर काम नहीं करता है। तो उसको पानी की जगह ये कूलेंट बेस्ट है, क्योंकि ये गर्म होने के बाद वेपर में भी कन्वर्ट नहीं होता है और उसको बार बार डालने की ज़रूरत भी नहीं होती है, और हमारा जो जहाँ जहाँ वो जाता है इंजन के अंदर वहाँ वो साफ़ रखता है, मतलब उसके ऊपर अपना कोई निशान नहीं छोड़ता है। तो ये फायर इंजन कूलेंट के बारे में आपको बता रहा था। ये जो रेडिएटर है, रेडिएटर में क्या होता है कि जब ये रेडिएटर में दो पाइपलाइन होता है, एक इन है एक आउट है। जो इंजन के अंदर जाता है तो इंजन क्या होता है, इंजन के अंदर जब कूलेंट जाता है वो गर्म हो जाता है, काफ़ी गर्म हो जाता है, फिर दोबारा इस रेडिएटर के अंदर आता है। एक तरफ से जाता है दूसरी तरफ से आता है। तो रेडिएटर के अंदर क्या होता है कि आप देख रहे हैं ये जो कॉइल लगा है इसके अंदर सर्कुलेट करता है वो। उससे क्या होता है, इस कॉइल के अंदर के पीछे एक फ़ैन लगा होता है, देख रहे हैं ये फ़ैन उस कॉइल को ठंडा करता है, जिससे कि कॉइल के साथ वो जो पानी है वो भी ठंडा हो जाता है और फिर दोबारा वो इंजन के अंदर जाता है। यही प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहता है, इंजन चलता रहता है, इंजन ठंडा रहता है। दूसरा जो आता है जिसमें रेडिएटर नहीं लगा होता है, उसके लिए एक डायरेक्ट पाइपलाइन जो हमारे फायर पाइपलाइन है वहाँ से एक डायरेक्ट इसके अंदर इंजन के अंदर आता है, दूसरा आउटलेट पाइपलाइन में जाता है। जब इंजन चलता है तो क्या होता है कि वो पानी जो इसके अंदर प्रेशर ज़्यादा हो जाता है तो इंजन के अंदर पानी जाता है और दूसरा जो है ड्रेन हो जाता है या फिर उस इनलेट हेडर में जाता है। तो वो क्या होता है कि वो उसके लिए ध्यान ये देना पड़ता है कि जब हम इंजन को स्टार्ट करते हैं तो तुरंत हम उसका वाल्व खोलना पड़ता है। तो क्या होता है कि जैसे ही वो जो वाल्व जो लगे होते हैं इंजन को ठंडा करने के लिए, जब हम इंजन को स्टार्ट करते हैं तो दो प्रकार के होते हैं वो। एक तो हम उस कूलिंग के लिए वो वाल्व को खोलना पड़ता है हाथ से, दूसरा उसमें एक सोनोलाइट वाल्व लगा होता है जो ऑटोमेटिक खुलता है और बंद होता है। चलिए, ये रही इंजन के कूलिंग की बात कि भाई इंजन चल रहा है तो इंजन को ठंडा करने के लिए ये क्या प्रोविज़न दिया हुआ है। इसमें रेडिएटर दिया हुआ है, दूसरा एक डायरेक्ट जो पानी आता है वो है सिस्टम। और इस रेडिएटर में मैं आपको दिखा रहा हूँ कि रेडिएटर में एक मेकअप टैंक लगा होता है। इसको कूलेंट टैंक भी बोलते हैं, मेकअप टैंक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ तक हमारा कूलेंट भरा हुआ है। ये क्या होता है, इसके अंदर अधिक गर्मी के कारण जो कूलेंट हमारा बार बार हम चलाते हैं, कूलेंट जो भी जल रहा है उसके अंदर जो भी कूलेंट की ज़रूरत पड़ेगी जितनी भी, इस मेकअप टैंक के जो लेवल है ये अपने आप जो है लेता रहेगा। हम इसमें देखेंगे कि नहीं जी इसमें ख़त्म हो गया, हमें बार बार इसके अंदर, चूँकि इसके अंदर तो दिखाई नहीं दे रहा है कि कितना कूलेंट है कितना नहीं है, तो इस मेकअप टैंक में हम दोबारा से डाल देंगे, इसको हम बराबर रखेंगे। तो ये रही कूलेंट वाले रेडिएटर की बात। उसके बाद हम इंजन में को क्या क्या चेक करते हैं जी। इंजन को हम डेली आते हैं, जब हमारी जो भी फायर फाइटिंग के नियम के अनुसार हम इस इंजन को हर रोज़ चला कर टेस्ट करते हैं। मतलब इस इंजन को
डेली हम सेल्फ मार के स्टार्ट करके हम देखेंगे कि चल रहा है कि नहीं चल रहा है। बैटरी जो बैटरी है, बैटरी का हम इंश्योर करेंगे, बैटरी टर्मिनल वगैरह सब ओके हैं। और बैटरी का जो चार्जर होता है, जो हमारा फायर फाइटिंग पैनल में लगा होता है, जैसे कि हमारा फायर फाइटिंग पैनल लगा हुआ है, इस फायर फाइटिंग पैनल में ये है फायर इंजन कंट्रोल पैनल। फायर इंजन जो कंट्रोल पैनल है, इस पे ये बैटरी का वोल्टेज दिखाता है। देख रहे हैं 12 वोल्टेज से थोड़ा ज़्यादा है, इसका मतलब बैटरी चार्ज हो रहा है। ये एम्पियर है, मतलब कि बैटरी जब चार्ज होता है, जैसे बैटरी चार्ज हो जाता है तो ये क्या होता है, एम्पियर मीटर जो है, ये देख रहे हैं एम्पियर मीटर, ये मतलब बैटरी का जो चार्जर है उसका ये लोड दिखाता है कि जी। और ये हमारा चार्जर लगा हुआ है। मान लीजिए चार्जर हम इसको यहाँ से कंट्रोल स्विच से बंद कर दिए तो देखिए ये हमारा 0 पे आ गया। इसका मतलब अभी बैटरी हमारा चार्ज नहीं हो रहा है। तो ये यहाँ से हमेशा ऑन होना चाहिए ये कंट्रोल स्विच, और इस चार्जर का इंडिकेशन हमेशा जलना चाहिए। और ये चार्जर क्या ऑटो कट होता है, जैसे बैटरी हमारा फुल चार्ज हो जाता है तो ये अपने आप बैटरी को ओवर चार्ज होने से बचाता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फायर इंजन में क्या जो कंट्रोल पैनल है, इसमें जब हम स्टार्ट करेंगे तो ये ऑन वाला इंडिकेशन जल जाएगा। उसके बाद आप देख रहे हैं ये स्टार्ट बटन है, स्टॉप बटन है, और ये है ऑटो, 1 नंबर ऑटो होता है। 0 पे मतलब हमारा कुछ नहीं काम करेगा। मैनुअल मतलब हम मैनुअल स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको बंद करो भाई। अब जैसे मैंने आपको दिखाया था कि फायर फाइटिंग जो पैनल में हमारा जो कंट्रोल पैनल लगा है, वहाँ से सप्लाई इस जो फायर इंजन का जो कंट्रोल पैनल लगा है यहाँ पर आता है। अब हम यहाँ से भी हम इस इंजन को मैनुअल स्टार्ट कर सकते हैं और मैनुअल बंद कर सकते हैं। इसके लिए क्या होता है कि इसमें एक चाबी लगा होता है। आप ये देख रहे हैं, हम चाबी निकाल के रखते हैं। ये चाबी लगा हुआ है। इस चाबी को हम क्या करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। जैसे हम घुमाते हैं, अब जैसे कि आप ये देख रहे हैं कि हमारा जो ये कंट्रोल पैनल है, इस कंट्रोल में क्या क्या देखते हैं, चेक करते हैं। जब हमारा फायर इंजन जब चलता है तो ये आरपीएम है, यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे आरपीएम लिखा हुआ है। तो जब हमारा इंजन चलता है, जैसे 1400 आरपीएम है, तो यहाँ पे शो करता है कितने आरपीएम चल रहा है। दूसरा है कि आवर दिखा रहा है, मतलब कि हमारा अभी तक इंजन कितने घंटे चल चुके हैं। तो देखो 10 घंटे चल चुके हैं, इसमें टाइम दिखाता है कि अभी तक कितने घंटे चल चुके हैं। दूसरा है ये जो हमारा मीटर आप देख रहे हैं, ये इसका इंजन के अंदर का प्रेशर दिखाता है। ऑयल दिखा रहा है कि अभी फुल ऑयल है। और यहाँ पे वाटर दिखा रहा है कि वाटर का टेम्परेचर लो है। उसके बाद क्या देखना है कि जो हमारा फ्यूल टैंक होता है, ये जो बेसिकली ये जो फ्यूल टैंक है फायर इंजन का, फ्यूल टैंक पे ये जो लेवल पाइप लगा होना चाहिए, ताकि हमें ये पता चल जाए कि इसके अंदर फ्यूल कितना है। तो इसमें कम से कम 90% ज़रूर होना चाहिए। 90% से कम होता है तो आप इसको और ऑयल डाल के इसको 100% करना है। इसको 90% से कम इसका ऑयल नहीं होना चाहिए। और दूसरी चीज़ इसमें आप देख रहे हो कि हमारा जो ये फायर इंजन है, ये जो फायर इंजन है, और इसमें चेक क्या करते हैं कि फायर इंजन का ल्यूब ऑयल जो इसके अंदर होता है वो चेक करते हैं कि इस फायर इंजन के अंदर ऑयल कितना है, क्या नहीं है। तो फायर इंजन के अंदर ये देख रहे हैं, ये एक लेवल के लिए लगा हुआ है कि इसके अंदर ल्यूब ऑयल कितना है। तो इसको आप देखोगे, इसे निकालोगे तो पूरा बाहर आ जाएगा। बाहर आने के बाद हमें क्या करना है, कपड़े लेकर इसको साफ़ करना है। मैं आपको दिखा दूँ, इसमें एक मार्क होता है, इसमें एक साइड में लिखा होता है एच मतलब हाई हो गया, आगे लिखा हुआ है एल मतलब लो हो गया। इसका मतलब एच मतलब हाई और लो के बीच में ऑयल होना चाहिए। तो हम इसको फिर क्या करेंगे, दोबारा इसके अंदर ऐसे इसको अंदर डाल के चेक करेंगे। देख रहे हैं, यहाँ दोबारा हमने डाला, फिर वापस निकाला। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि कितना है,
यहाँ पे आप देख रहे हैं एल से थोड़ा ऊपर है, इसका मतलब कि ठीक है, मतलब एल से नीचे नहीं है, मतलब लो नहीं है। तो इसका मतलब इसके अंदर जो ऑयल है वो ठीक है। और उसके बाद हम क्या चेक करते हैं कि इसकी जो है ये रेडिएटर, ये एयर फिल्टर है। हम मंथली मेंटेनेंस जब करते हैं तो हम क्या करेंगे, ये इसको आप खोलोगे, इसको खोल के क्या करोगे, ऐसे खोलोगे तो ऊपर ये आप देख रहे हैं, ये फ़िल्टर हमारा हमेशा क्लीन होना चाहिए। ये फ़िल्टर जब हमारा इंजन चलता है तो इधर से मतलब एयर जाता है इस इंजन के अंदर, तो एयर इस फ़िल्टर के अंदर साफ़ होकर के इंजन के अंदर जाता है ताकि हमारे इंजन में कोई ख़राबी ना आए। तो ये फ़िल्टर हमेशा क्लीन होना चाहिए। आप चाहे तो उसको क्लीन कर सकते हैं। वैसे फायर इंजन ज़्यादा चलती नहीं है, इसलिए इसको बार बार क्लीन करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको एक बहुत इम्पोर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ कि जो फायर इंजन है, आपके साइड पे, अपने साइड पे देखना है कि फायर इंजन का फ्यूल टैंक का हाइट कितनी है। जैसे कि मान लीजिए फायर इंजन की हाइट ज़्यादा है और फ्यूल जो है उसका हाइट कम है, तो इसमें क्या होता है कि जो इसका हाइट जो होता है, आप देख रहे हैं, अगर 100% ऑयल है इसके अंदर, तब तो स्टैंडिंग प्रेशर से इसके अंदर ऑयल जाएगा। लेकिन मान लीजिए 50% आ गया इसके अंदर, तो इसके अंदर थोड़ा प्रॉब्लम आएगा। हो सकता है 50% से ऑयल नीचे, फायर फाइटिंग के दौरान क्या होता है, कंटिन्यू फायर इंजन चल रहा है, तो इसका क्या होगा, ऑयल धीरे धीरे कम होगा। तो इसमें प्रॉब्लम यह आ जाती है कि ऑयल कम होने के कारण ये ऑयल को सक नहीं कर पाता, क्योंकि इसमें कोई पंप नहीं लगा है ऑयल को खींचने के लिए। ऑयल इसके अंदर स्टैंडिंग प्रेशर के द्वारा आता है। तो जो ये फायर टैंक की हाइट है वो फायर इंजन से ज़्यादा होना चाहिए, ऊपर होना चाहिए, ताकि 10% भी इसके अंदर ऑयल हो तो इंजन के अंदर आराम से ऑयल जाए अपने आप। मैं आपको बताने जा रहा हूँ जी और क्या चेक करते हैं। कई बार क्या होता है, फायर इंजन के आप नीचे देखोगे, ये इसको बोलते हैं फायर इंजन का जो नीचे, ये जो इसको बोलते हैं प्लेटफार्म, ये जो आप देख रहे हो इसको प्लेटफार्म बोलते हैं। ये जो फायर इंजन जिसके ऊपर फिक्स होता है इसको प्लेटफार्म बोलते हैं। और इसको जो एक तो जो एमएस का बना हुआ है इसको प्लेटफार्म बोलते हैं, और जो आरसीसी का बना होता है इसको हम इसको बेस बोल सकते हैं, हम इसको फाउंडेशन बोल सकते हैं, बेस या फाउंडेशन बोल सकते हैं। और आप देख रहे हैं इस फाउंडेशन और प्लेटफार्म के बीच में एक पैड लगा होता है, आप देख रहे हैं, इसका नाम है एवीएम पैड, एंटी वाइब्रेशन माउंटेन पैड। ये क्या करता है, जब फायर इंजन चलता है तो इसके अंदर जो वाइब्रेशन आता है, इस पैड को कंट्रोल करके हमारे फाउंडेशन को डैमेज होने से बचाता है। तो ये चीज़, उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे एक आप देख रहे हैं फायर इंजन का पूरी डिटेल लिखा होता है, जैसे कि ये फायर इंजन किस टाइप का है, यहाँ पे लिखा है रेटिंग क्या है, कि मतलब रेटिंग मतलब हमारा 93 किलोवाट का है, 127 एचपी का है, आरपीएम लिखा हुआ है 1500 आरपीएम का है, और इसमें क्लास लिखे हुए हैं, इंजन नंबर लिखे हुए हैं। उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ, ये फायर इंजन के पंप की तरफ आएँ। पंप का ये जो पंप है, इसमें इसका ये जो है पंप देख रहे हैं आप, पंप के ऊपर अगर ऐसा वाल लगा है तो यहाँ से मतलब इस टाइप का अगर आपके पंप की डिज़ाइन है, जिसमें ये जो है आप सेंट्रीफ्यूगल पंप है जो इस डिज़ाइन का होता है, उसके ऊपर एक एयर रिलीज वाल लगा होता है। हम इसको क्या करेंगे, ऐसे खोलेंगे, इसका एयर निकाल के देखेंगे कि इसके अंदर एयर तो नहीं है। उसके बाद हम चेक करेंगे कि, आपको बता दूं आपके नॉलेज के लिए, कि इसमें एक प्लेट, जो पंप के अंदर भी एक हमारा एक प्लेट लगा होता है, उसके ऊपर देखोगे आप डिटेल्स लिखा होता है पंप का, कि पंप टाइप क्या है, मतलब इस पंप का डिटेल्स। इंजन का डिटेल्स मैंने आपको उधर दिखाया था, ये पंप का डिटेल्स है कि पंप के टाइप क्या है, पंप नंबर क्या है। इसका जो मेन होता है पंप का हेड मतलब इस पर लिखा है कि पंप का हेड है 100 मीटर। इसका मतलब है कि ये 100 मीटर ऊपर तक पानी पहुंचाएगा। ये जो पंप है हमारा 100 मीटर पानी पहुंचाएगा ऊपर तक। इसका मतलब ये हो गया 100 मीटर अगर पानी ऊपर पहुंचाता है तो 10 केजी का प्रेशर ये पंप बनाएगा। इसका स्पीड लिखा हुआ है 1500 आरपीएम। अगर इसको जो हमारा इंजन जो 1500 आरपीएम का लगा है, पंप भी 1500 आरपीएम का लगा, दोनों का कम्बिनेशन जो है बराबर रहेगा,
कि पता चला वो 1500 आरपीएम का इंजन है, हमने क्या किया उसको 1400 आरपीएम पर चला रहे हैं, तब ये इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं बनाएगा। तो जितने मतलब इस पर आरपीएम लिखा है उतने ही आरपीएम का फायर इंजन हमारा चलना चाहिए। और यहाँ पे लिखा है डिस्चार्ज 171 M3/HR, मतलब इसका मतलब होता है कि M3 का मतलब होता है कि 171 M3 का मतलब होता है कि 171 में 1000 का गुणा करो। अब 171 में 1000 का गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा। अब इसमें 171 में इसका डिस्चार्ज लिखा है 171 M3 पर आवर लिखा है, तो इसका मतलब हो गया कि 171 में 1000 का गुणा करोगे तो हो गया 1,71,000 लीटर पर घंटा। मतलब जो हमारा यह पंप है वो 71,000 लीटर 1,71,000 लीटर पर घंटा। तो इसको हम मल्टीप्लाई करके अगर हम इसको मिनट में लाते हैं तो 2850 लीटर पर मिनट हो गया। तो ये जो पंप है हमारा 2850 लीटर पर मिनट पानी देगा। उसके बाद हम ये बैटरी पे आते हैं। आप देख रहे हैं कोई भी जो फायर इंजन की जो बैटरी लगा होता है, इस बैटरी का डेट इस पर मार्क होना चाहिए। जैसे कि ये बैटरी लगा है, अब ये बैटरी दो प्रकार का आता है, मेंटेनेंस टाइप एक आता है, विदाउट मेंटेनेंस। तो ये विदाउट मेंटेनेंस है, मतलब कि ये ड्राई बैटरी है, इसके अंदर पानी नहीं है, पानी वाला आता है, तो उसका पानी वगैरह सब कुछ चेक करना होता है। तो ये देख रहे हैं 26/7/2019 का ये लगा है, मतलब ये डेट हमेशा इस बैटरी में मेंशन होना चाहिए कि हमारा बैटरी नया जब आया है, बैटरी किस दिन इसमें लगा हुआ है, तो वो डेट इसमें मेंशन होना चाहिए। और वो बैटरी हर नियम के हिसाब से हर साल बदल देना चाहिए। फायर फाइटिंग इंजन का बैटरी 1 साल में चेंज हो जाना चाहिए। अगर मान लीजिए 26/7/2019 का है तो 25/7/2020 को ये चेंज हो जाना चाहिए बैटरी, चाहे अच्छा हो या ख़राब। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि इस फायर इंजन को हम एक प्रिवेंटिंग मेंटेनेंस हम क्या क्या करते हैं। प्रिवेंटिंग मेंटेनेंस में हम इसको मंथली प्रिवेंटिंग मेंटेनेंस करते हैं। मंथली प्रिवेंटिंग मेंटेनेंस में हम इस इंजन का प्रॉपर क्लीनिंग करते हैं, इसका बैटरी चेक करते हैं, चार्जर चेक करते हैं। फायर इंजन को 5 से 10 मिनट चला के हम इसको चेक करते हैं कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा है। इसका पंप का एयर निकालते हैं, इस पंप का लाइन चेक करते हैं, फिल्टर वो जो हमारा स्टेनर है उसको क्लीन करते हैं। सारा कुछ चेक करने के बाद इसका जो एयर फिल्टर है उसको हम क्लीन करते हैं ब्लोअर मशीन से। इसमें सारा कुछ जो भी है हम इसका नट बोल्ट वगैरह सब जो चलने के बाद रेडिएटर का कई बार क्या होता है कि ये वाइब्रेशन से नट वगैरह ढीला हो जाता है, इसको अभी हम चेक करते हैं। इस फायर इंजन में जितने हमारे मूवमेंट पार्ट है, जैसे ये हमारा फ्लेक्सिबल पाइप हो गया, वाल हो गया, ये वाल ध्यान रहे कि वाल हमेशा खुला रहना चाहिए। अब ये हो गया, हम आपको अभी बता रहे थे ए चेक। मंथली चेक में हम चेक करते हैं ए चेक। इसकी जो प्रिवेंटिंग मेंटेनेंस करते हैं वो ए चेक में सब कुछ आता है। उसके बाद हम आपको बता रहे हैं कि बी चेक। बी चेक कब होना चाहिए, कब कराना चाहिए, बी चेक के बारे में भी बहुत जानना ज़रूरी है। हमारा फायर इंजन का नियम के अनुसार जो बी चेक होता है वो हर 6 महीने पे हो जाना चाहिए, या हर 300 घंटे चलने के बाद बी चेक होना चाहिए। 300 घंटे मतलब हमारा जो फायर इंजन है वो इमरजेंसी में ही चलता है, और हम ये क्या करते हैं डेली चाहे वीकली हम इसको चला के टेस्ट करते हैं। उसमें 5 से 10 मिनट चलते हैं, 2 मिनट चलते हैं, तो उसमें क्या होता है कि हम 6 महीने में 300 घंटे नहीं चला पाते। तो फिर भी अगर हमारा 4 घंटे ही चला हो, अभी देख रहे हो आप 3 महीने हो गया मेरे फायर इंजन को, अभी तक 10 घंटा ही चला है, तो इसका मतलब इसको बी चेक करने के लिए 300 घंटे पे इसका बी चेक होना चाहिए। अगर 300 घंटे नहीं हो पा रहा है फिर भी इसको 6 महीने में इसको बी चेक करना चाहिए। बी चेक में होता क्या है, बी चेक में जो मैंने ए चेक का सारा प्रोसेस बताया वो सारा होता है, और बी चेक में हमारा इसके अंदर जो लूब ऑयल होता है, लूब ऑयल सारा चेंज हो जाता है। इसके जो हमारा फ्यूल फिल्टर है, फ्यूल फिल्टर चेंज हो जाता है। इसमें आप देख रहे हैं ऑयल फिल्टर लगा है, ऑयल फिल्टर भी चेंज हो जाता है। इसके अंदर जो हमारा
एयर फिल्टर होता है, एयर फिल्टर भी चेंज होता है, लेकिन मोस्टली क्या होता है कि हमारा एयर फिल्टर ठीक रहता है तो इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ऑयल फिल्टर, फ्यूल फिल्टर ज़रूर चेंज होता है और इसका लूब ऑयल चेंज हो जाता है। फिर उसके बाद इसमें क्या होता है कि जैसे हमारा ये डिस्चार्ज पाइप देख रहे हैं, ये क्या होता है 6 महीने के बाद इसका रबड़ ख़राब हो जाए, इसका इंसुलेशन उतरने, तो इसको 6 महीने पे इसको भी चेंज कर देना है, क्योंकि चलते टाइम इसके अंदर प्रेशर होता है। अब ये ध्यान रखें कि आपको बता रहा हूँ कि ये सब चीज़ें हम चेक करते हैं इसमें, लेकिन चेक करने के दौरान हम क्या करते हैं कि इसका रिकॉर्ड मेंटेन करना है। जैसे हमारा वीकली लॉगबुक है वो हम टेस्टिंग करते हैं, वो इसका रिकॉर्ड मेंटेन करता है। मंथली प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करते हैं, वो भी हमें रिकॉर्ड मेंटेन करना है। हम बी चेक कराते हैं, वो भी रिकॉर्ड मेंटेन करना है। तो हमने क्या किया है, अपने पंप रूम के पास एक फाइल बना रखा है, जैसे पंप रूम में जितने भी पंप हैं सभी का प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, किसी का कुछ हुआ तो हम इस फाइल के अंदर मेंटेन करते हैं। आप देख रहे हैं हमारा फाइल है, फाइल के अंदर क्या है, फाइल के अंदर हमारे फायर पंप रूम चेकलिस्ट डेली, जो हमारा बंदा डेली आके चेक करता है, इस पर साइन करता है, इस पर सभी साइन करता है। उसके बाद इस पर लिखा है कि ऑल फायर पंप PPM कार्ड, जितने भी हमारे फायर पंप है उसका प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का कार्ड है। फायर इंजन बी चेक रिपोर्ट है, इसके अंदर फायर इंजन का बी चेक रिपोर्ट भी मैं लगा के रखा हूँ, क्योंकि ऑडिट वगैरह होता है तो हमें बी चेक रिपोर्ट वगैरह सब ढूंढने में परेशानी ना हो। फायर पंप रूम मेंटेनेंस SOP है, हाँ जी, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, मैंने जो बताया ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जो होता है उसके तहत ही सारा कुछ होता है। तो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है, आप इसमें देख रहे हैं डेली चेकलिस्ट है। जो फायरमैन हमारा होता है वो डेली चेक करता है फायर इंजन को। डेली चेक में क्या होता है कि आल पंप आर ऑटो मोड, सभी पंप हमारा ऑटो मोड होना चाहिए। प्रेशर इन द लाइन, मतलब हमारा जो फायर लाइन है वो उसमें प्रेशर मेंटेन होना चाहिए। सभी इमरजेंसी स्विच आर रिलीज होना चाहिए। चेक ऑल फायर टैंक लेवल फॉर फ्यूल लेवल, जो हमारा फायर टैंक है उसके अंदर जो फ्यूल है वो फुल होना चाहिए। गोंग वेल, जो हमारा गोंग वेल, जो हमारा स्प्रिंकलर का गोंग वेल होता है वो ऑटो पे होना चाहिए। कोई भी लीकेज वगैरह हो, इस पर लिखा है कि चेक एनी लीकेज। फिर लिखा है चेक क्लीनिंग ऑफ मेंटेनेंस ऑफ पंप, ये डेली में आता है। उसके बाद हमारा जो है ये हमारा मंथली का हो गया। मंथली में जैसे हम यहाँ पे हो गया फायर इंजन पंप, इसको हम क्या मंथली प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करते रहते हैं। एज पर SOP हम इसको डेट डालते हैं, साइन करते हैं कौन किया। फिर उसके बाद हमारा बी चेक रिपोर्ट है जी, ये बी चेक रिपोर्ट है, आप देख रहे हैं बी चेक रिपोर्ट है। ये बी चेक रिपोर्ट जो है हम इसको मेंटेन करते हैं। सबसे बड़ी चीज़ लोग गलती ये करते हैं कि हमारा ये जो फायर पंप रूम में फायर इंजन पंप लगा हुआ है, लोग इसको DG पंप बोलते हैं। एक्चुअल में मेरे ख्याल से लोग बहुत गलत बोलते हैं। DG पंप नहीं है, फायर इंजन पंप है। जैसे आप चेकलिस्ट में भी देख रहे हो यहाँ पे DG पंप DG, ये DG नहीं है, चेक लिस्ट ऑफ DG बी चेक, ये DG नहीं है। DG का फुल फॉर्म होता है डीजल जनरेटर। ये डीजल जनरेटर नहीं है, ये फायर फाइटिंग इंजन है। इसको फायर इंजन बोलिए, DG मत बोलिए। लेकिन फिर भी मैं कई जगह देखा हूँ कि इसके ऊपर DG लिखा रहता है। यहाँ पर ठीक है डीजल इंजन पंप लिखा हुआ है, लेकिन कई जगह DG लिखा होता है, वो गलत है। DG नहीं लिखना चाहिए इसके ऊपर। ये फाइल देख रहे हैं, बी चेक हो गया, इसमें यहाँ पे SOP हो गया। सारा कुछ इस फाइल में हमने लगा के पंप रूम के पास ही रखते हैं, ताकि कोई भी दिक्कत हो इसमें मेंटेन कर दें तुरंत। हाँ, आप ये देख रहे हैं हमारा जो फायर इंजन है, ये ध्यान रहे कि आप फायर इंजन, आप फायर ऑफिसर हैं, फायरमैन हैं, फायर मैनेजर हैं, तो क्या होता है हमारा जो फायर इक्विपमेंट है वो अलग हट के दिखना चाहिए, मतलब अच्छा दिखना है। हमने क्या किया, हम यहाँ पे आए तो फायर इंजन लगा हुआ था, इसका आप देख रहे हैं फाउंडेशन को हमने पेंट करवाया जेब्रा क्रॉसिंग के अकॉर्डिंग, ताकि ये अच्छा लगे। अब ये पेंट नहीं कराएंगे तब भी चलेगा, लेकिन ये थोड़ा देख रहे हैं आप अच्छा लग रहा है। इसमें एक जेब्रा क्रॉसिंग टेप लगवा दिया पूरे पंप रूम में, ताकि अच्छा लगे।
और ये बैटरी है। बैटरी क्या हुआ, तो पहले ऐसे ही रखा हुआ था, मैंने प्रॉपर प्लेटफार्म रखा। एक चीज़ और मैं बता रहा हूँ, बैटरी का जो प्लेटफार्म है वो यहाँ पे नहीं है, लेकिन ये अर्थ से कनेक्टेड होना चाहिए। जो हमारा पैनल होता है, पैनल को हम क्या करते हैं, अर्थ से कनेक्टेड करते हैं। तो बैटरी का जो फाउंडेशन है, चूँकि ये लोहे का है, इसके अंदर करंट आ सकता है, इसको भी अर्थ से कनेक्टेड होना चाहिए। आप यहाँ भी देख सकते हैं कि ये जो फायर इंजन के अंदर ये जो वायर वगैरह डायरेक्ट जा रहा था, तो हमने क्या किया, ये चैनल लगवा के प्रॉपर इसको हम वायर जितने भी इसके हैं, वायर हो गए, फ्यूल जो हो गया, फ्यूल का पाइपलाइन हो गया, हमने प्रॉपर ड्रेसिंग करवा दिया ताकि ये प्रॉपर अच्छा देखने में अच्छा लगे। मेरे ख्याल से जहाँ तक लगता है मैंने आप लोगों को सब कुछ बताया। अगर कुछ हो सकता है कि मैं नहीं बता पाया हूँ, हो सकता है कि मैं कुछ चीज़ें भूल गया हूँ, तो कृपया कमेंट करके मुझे बताएं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूँगा। धन्यवाद।